हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका स्वागत है अरुण कुमार मैकेनिकल चैनल में। दोस्तों, मेरे पास एक इन्वर्टर आया हुआ है लुमिनस का ईवी यूपीएस LB 600 VA। इसमें दोस्तों फॉल्ट ये है कि मेन पे तो ठीक चलता है, लेकिन जैसे ही लाइट जाती है इन्वर्टर मोड पे बहुत ज़ोर से आवाज़ करता है। यहाँ तक कि घर की MCB भी गिर जाती है इससे। इसमें हमने इसको खोला हुआ देखा, इसकी ड्राइव बोर्ड में थोड़ा दिक्कत थी। ड्राइव बोर्ड में ये दिक्कत थी कि एक साइड पूरा चैनल में इसको वोल्टेज हमारे आ रहे थे, लेकिन दूसरे साइड पे मेरे छूट जा रहे, मतलब बंद हो जा रहा था। हमने इस पर गौर से देखा। अभी देखिए, हमने लेंस से गौर से देखा ऐसे लगा के, तो इसमें हमें ट्रैक थोड़ा ड्राई शोल्ड दिखा। अब इसको हम ठीक तरीके से यहाँ से जोड़ देंगे। ये हमारे ये कनेक्टर के पास में देखिए, ये ड्राई शोल्ड यहाँ था और ड्राई शोल्ड यहाँ भी है और ये भी ड्राई शोल्ड है। ये हमने जोड़ दिया है। अब इसके बाद देखिए, हम आपको लगा के दिखाते हैं। ये मेरे पास पूरा सेटअप लगा हुआ है और एक छोटी बैटरी का हमने जुगाड़ कर रखा है अपने चेक करने के लिए। ये हमने न्यूट्रल लगा दिया और ये हमने ये लगा दिया। अब देखिए, हमारी बीप की आवाज़ आ गई। अब कोई आवाज़ नहीं है, ट्रांसफार्मर का कोई आवाज़ नहीं है। हमारा सेट ओके हो गया। आप सुन रहे हो इसकी बीप की आवाज़। ये सेट बिल्कुल तरीके से अब ओके हो गया। केवल इसमें फॉल्ट क्या था, इसमें ड्राई शोल्ड हो गए थे एक मॉसफेट के साइड में, और कोई फॉल्ट नहीं था। इससे हमारा पूरा सेटअप तैयार हो गया और ऑन हो गया। दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और हमें सपोर्ट करें। धन्यवाद दोस्तों।